अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं MS बर्ड्स पॉइंट और मैं हूँ माहिर मोहम्मद शहबाज। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज हमने ग्रीन फिशर की मुकम्मल कॉलोनी सेल करनी है, उस हवाले से ऐड लगानी थी, इस वजह से हम वीडियो बना रहे हैं। तो वीडियो आपने पूरी देखनी है और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नेक्स्ट न्यू आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है ताकि आगे भी आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बना सकें। दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये सारे टॉप क्वालिटी के ग्रीन फिशर हैं, ये लो क्वालिटी के ग्रीन फिशर नहीं हैं। आप अगर बर्ड्स रखने वाले बंदे हैं तो आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं, ये सारे टॉप क्वालिटी के ग्रीन फिशर हैं। इसमें पसनाटा ग्रीन फिशर कोई भी नहीं है। इनका आप चेस्ट चेक करें, इनका फेस चेक करें, आप इनके नेल टेल, इनके फ्लाइंग आप चेक करें। माशाल्लाह से सारे हेल्दी एक्टिव पीस हैं, इनमें डिफेक्टेड पीस कोई भी नहीं है। आप देख सकते हैं, इनकी फ्लाइंग आप चेक करें। उसके अलावा अगर आप बर्ड्स रखने वाले हैं तो आप इनका साइज़ चेक करें। ये जंबो साइज़ में, ये छोटे साइज़ में ग्रीन फिशर नहीं है, ये टॉप क्वालिटी के ग्रीन फिशर हैं। बहुत शौक़ से हमने रखे थे, तो अब कोई वजह है, उस वजह से हम सेल करना चाह रहे हैं। अगर आपको पसंद आते हैं तो मैं अपना सेल नंबर भी आपको दूंगा, अपनी लोकेशन भी आपको बताऊंगा। उसके लिए वीडियो आपने पूरी देखनी है ताकि आपको रेट का अंदाज़ा हो जाए, उसके बाद डील करने में आपको परेशानी ना हो। दोस्तों, ये सारे ब्रीडर पेयर हैं, इनके अंदर पट्ठा कोई भी नहीं है। जितने भी हमारे पट्ठे इस सीज़न में निकले थे वो सारे हमने रमज़ान ऑफ़र लगा के सेल कर दिए थे। ये जितने भी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये टोटल ब्रीडर पेयर हैं, इनमें पट्ठा कोई भी नहीं है। दोस्तों, टोटल ये 170 पेयर है। इनमें 6 पीस हैं येलो फिशर के और 6 पीस हैं इनके अंदर ब्लू फिशर के। उसके अलावा टोटल ये ग्रीन फिशर है और टॉप क्वालिटी का ग्रीन फिशर है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, आप इनकी फ्लाइंग चेक करें, इनका साइज़ चेक करें, इनका फेस और इनका चेस्ट चेक करें आप। दोस्तों, ये 170 पेयर है और सारे ब्रीडर पेयर हैं और ये सब मैंने एक साथ सेल करने हैं क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता, मैं थोड़ा मसरूफ़ होता हूँ। इतना टाइम नहीं होता कि मैं 2 किसी को दूँ, 4 किसी को दूँ, 6 किसी को दूँ। इसलिए मैं इनका रेट इतना लो बता रहा हूँ कि एक ही बंदे को ये मैं सेल करना चाह रहा हूँ। इसका रेट है 2000 रुपये पेयर, 2000 रुपये का एक पेयर। जिस भाई को ये समझ आते हैं, मैं सारे एक साथ सेल करना चाह रहा हूँ। 2000 रुपये का एक पेयर ब्रीडर पेयर हैं। आप मौके पे पहुँचें, आप चेक करें, अगर आपको पसंद आ जाते हैं तो 2000 रुपये का एक पेयर होगा। लेकिन शर्त ये है कि ये सारे मैंने एक साथ सेल करने हैं क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं 2 पेयर किसी को दूं, 4 किसी को दूं, 6 किसी को दूं। इस तरह तो मंडी मेरे पास है, मैं वहाँ भी सेल कर सकता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ टाइम बचाने की खातिर यहाँ पे ऐड लगा रहा हूँ ताकि एक ही बंदे को मैं इससे सारे सेल कर सकूँ। तो जिस भाई को ये रेट समझ आता है वो मुझसे रब्ता करे। 2000 रुपये का एक पेयर। इसमें येलो फिशर भी हैं, ब्लू फिशर भी हैं, वो भी मैं इसी रेट पे दे दूंगा। हालांकि आप खुद जानते हैं कि ब्लू फिशर का रेट ज़्यादा होता है। ब्लू फिशर आजकल मार्केट के अंदर 4500 5000 रुपये पर पेयर चल रहा है, लेकिन वो भी मैं आपको 2000 रुपये पर पेयर के हिसाब से लगा दूँगा। जो भाई लेना चाहता है सारे एक साथ, वही मुझसे रब्ता करे। 2000 रुपये का एक पेयर ग्रीन फिशर। इसमें येलो फिशर भी है, इसमें ब्लू फिशर भी है, सबका एक ही रेट है 2000 रुपये का एक पेयर। जिस भाई को ये रेट समझ आता है, 2000 रुपये पर पेयर ये फ़ाइनल रेट है, इसमें मज़ीद तोड़ फोड़ नहीं होगी। इसीलिए जिस भाई को ये रेट समझ आता है वही मुझसे रब्ता करे। मेरा सेल नंबर है 0301 28 22 115। ये मेरा कॉल नंबर है। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0318 48 22 115, 0318 48 22 115। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। जिस भाई को ये रेट समझ आते हैं वही मुझसे रब्ता करें। मेरी लोकेशन है घंटा घर मुल्तान। ये घर के अंदर मैंने सेटअप लगाया है, मेरी कोई शॉप वगैरह नहीं है
क्योंकि शॉप का किराया होता है, फिर लड़का हायर करो उसके पैसे होते हैं, तो इतना मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। इसलिए घर में मैंने ये सेटअप लगाया हुआ है। तो जो भाई लेना चाहता है मुल्तान घंटा घर पहुँचे, बल्कि आने से पहले मुझे कॉल कर ले। उसके अलावा दोस्तों कार्गो वाला काम मैं बिल्कुल नहीं करता। अगर कोई भाई सोच रहा है कि हम कार्गो पे मंगवा लेंगे, तो इस तरह का काम मैं बिल्कुल नहीं करता, क्योंकि मेरे साथ पहले 2 दफ़ा स्कैम हो चुका है। इसलिए मैं आगे चांस नहीं लेना चाहता, और इसीलिए मैं हैंड टू हैंड काम करता हूँ और सेफ़ रहता हूँ। आपको भी मशवरा देता हूँ कि आप हैंड टू हैंड काम करें और सेफ़ रहें, क्योंकि आजकल स्कैमर सोशल मीडिया के ऊपर मुंह फाड़ के बैठे हैं। 10,000 की चीज़ आपको 2,000 में दिखा के लूट लेते हैं, उसके बाद नज़र ही नहीं आते। इस वजह से दोस्तों मैं कार्गो वाला काम बिल्कुल नहीं करता। जिस भाई को ये बर्ड्स लेने हैं उसे मौके पे आना पड़ेगा। एक तो आप मौके पे इनके नेल टेल फ्लाइंग चेक कर लेंगे, दूसरा आप मौके पे चीज़ पसंद कर लेंगे, तो उसमें बाद में शिकायत की गुंजाइश नहीं बचती। दोस्तों आप खुद देखें कि गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं, इनको जहाँ भी डब्बों में बंद करके भेजेंगे, गर्मियाँ चल रही हैं, आधे मर जाने हैं, तो शिकायत आनी है कि भाई आपने परिंदे सही नहीं भेजे। इस वजह से भी मैं कार्गो वाला काम नहीं करता। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हर नेक्स्ट न्यू आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट न्यू टॉपिक के साथ। तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।